आज हमारे पास HP 15 BU लैपटॉप आया है जो ऑन होने का नाम ही नहीं ले रहा। कस्टमर इसे लेकर इतने टेंशन में हैं कि उनका दिल भी धक धक कर रहा है, जैसे हॉरर मूवी का क्लाइमैक्स चल रहा हो। उनके दिमाग में बस एक ही सवाल, क्या ये लैपटॉप फिर से ऑन होगा या। घबराइए मत, हम हैं ना। लेकिन ऑपरेशन शुरू करने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें, वरना लैपटॉप की आत्मा भटक सकती है। पहले हम इसकी रैम को चेक करेंगे। कई बार लैपटॉप ऑन न होने की वजह बस RAM की जिद होती है। जैसे ऑफिस के कुछ कर्मचारी सोमवार को काम करने से मना कर देते हैं, इसलिए पहले इसे साफ करके दोबारा लगाएंगे। अगर फिर भी चालू नहीं हुआ तो मामला सीरियस है और हमें मदरबोर्ड की सर्जरी करनी पड़ेगी। अब हमने मदरबोर्ड की जांच शुरू कर दी है और गुनहगार मिल गया। एक IC खराब है, यही इस लैपटॉप की सांसें रोक रही थी। अब हम इसे चेंज कर रहे हैं। लैपटॉप के मदरबोर्ड के पार्ट्स बदलना कोई हलवा नहीं है भाई। ये एक बेहद नाजुक काम है जिसमें अगर हाथ थोड़ा भी फिसल जाए तो लैपटॉप सीधे स्वर्ग पहुंच सकता है। लेकिन चिंता मत कीजिए, हमारे एक्सपर्ट्स इतने प्रोफेशनल हैं कि मदरबोर्ड की सर्जरी बिना किसी गलती के कर सकते हैं। और बूम, लैपटॉप ऑन हो गया। लैपटॉप को जिंदा होते देख कस्टमर की खुशी का ठिकाना नहीं रहा। उनकी एक्सप्रेशन ऐसी थी जैसे कोई गुम हुआ पालतू जानवर वापस मिल गया हो। और हमारी टीम, हम भी बहुत खुश हैं। आखिर हमने एक और लैपटॉप को ICU से बचा लिया। अगर आपके लैपटॉप में भी ऐसी कोई समस्या है तो कमेंट करें या नीचे दिए गए नंबर पर हमें व्हाट्सएप करें। और हाँ, वीडियो को लाइक और शेयर करना न भूलें, वरना आपका लैपटॉप भी नाराज होकर ऑन होना बंद कर सकता है।